बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद असलम फ़हीम। नाज़रीन, क्या आप नींद के दौरान खराटे लेते हैं? खराटे आजकल हर घर का मसला है, जहाँ घर के अफराद में से कोई न कोई इसमें मुब्तला होता है। रात को सोते में खराटों का आना दूसरे अफराद के लिए भी अज़ियत और तकलीफ़ का बाइस है, क्योंकि खराटों के शोर से कोई सो नहीं सकता। ये आदत घर वालों की नींद भी मुतासर करती है, जिनके लिए किसी खराटे लेने वाले शख्स के करीब सोना आसान नहीं होता। नाज़रीन, हम खराटे क्यों लेते हैं? इसकी वजह तो ज़ाहिर है कि जब आपकी सांस को नाक या गले में रुकावट का सामना हो तो खराटे पैदा हो जाते हैं। ज़ुकाम वगैरह की वजह से नाक बंद हो या फिर नाक पे मौजूद गंदगी की वजह से हवा इनसे टकराती हो और बग़ैर किसी रुकावट के न गुज़र सकती हो तो भी खराटे पैदा होते हैं। हमारे मुंह के पिछले हिस्से में, जहां ज़बान का असासी हिस्सा नरम तालू, सॉफ्ट पैलेट और हलक मिलते हैं, ये हिस्सा खराटों का ज़िम्मेदार है। नींद के दौरान इस हिस्से के मसल्स ढीले पड़ जाते हैं, जिससे बाज़ औक़ात सांस का रास्ता बंद हो जाता है। चुनांचे सांस गुजरने के दौरान इन हिस्सों में इर्ताशी हरकत होती है, जिससे खराटे आने लगते हैं। वैसे थोड़े या बहुत हर इंसान खराटे लेता है, लेकिन मोटे लोगों में या किसी बीमारी में ये बहुत बढ़ जाते हैं। इसके अलावा भी खराटों की कई एक वजूहात होती हैं, मसलन टॉन्सिल्स का बढ़ जाना। दमाम यूनिवर्सिटी की एक तहकीक के मुताबिक किसी शख्स के टॉन्सिल का हजम बढ़ना नींद के दौरान सांस रुकने या खराटों का ख़तरा बढ़ा देता है। नाक में स्वेलिंग, नाक की अंदरूनी लाइनिंग सूजने के नतीजे में भी खराटे आने लगते हैं, जिसकी अलामात नाक बंद होना, मुंह पर दबाव, सूंघने या चखने की हिस्स कम हो जाना शामिल हैं, जिसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया OSA भी कहा जाता है। ऐसा इस वक्त होता है जब सांस की नाली आर्जी तौर पर इस वक्त ब्लॉक हो जाती है, जब कोई शख्स सो रहा है, जिसके नतीजे में नींद मुतासर होती है। अगर ये आर्जा बहुत आम है, मगर 4 में से 1 शख्स में ही इसकी तशख़ीस हो पाती है। इस आर्जा में सांस की नाली 10 सेकंड या कुछ देर के लिए ब्लॉक होती है, जिसे हाइपोफोनिया कहा जाता है, और अक्सर खराटे लेने वालों में खराटों की वजह यही बीमारी होती है। इसके अलावा जिस्मानी वज़न भी ज़्यादा बढ़ जाने के नतीजे में गले और हलक के इर्द गिर्द मसल कमज़ोर हो जाते हैं, जबकि टिश्यूज़ का हजम बढ़ जाता है, जिसके नतीजे में खराटों की शिकायत लाहक हो जाती है। जी हाँ नाज़रीन, ख़वातीन के मुकाबले में मर्दों में खराटों का इम्कान बहुत ज़्यादा होता है। मिसाल के तौर पर मर्दों में सांस की गुज़रगाह तंग होती है, जिस मसले का बाइस बनती है, जबकि तंबाकू नोशी और अल्कोहल का इस्तेमाल भी इसका ख़तरा बढ़ा देता है। नाज़रीन, अगर हम बात करें खराटों के नुकसानात की, तो खराटों का सबसे बड़ा नुकसान तो शादीशुदा ज़िंदगी पर इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। आपका लाइफ पार्टनर सो नहीं पाता, और बहुत सारे ऐसे केसेस देखने को मिलते हैं जहां खराटों के बायस डिवोर्स फाइल हो जाती है। इसके अलावा स्नोरिंग की वजह से हार्ट अटैक के चांसेस 40 से 50% बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं कि कौन सी होम्योपैथिक अद्वियात कारआमद हैं खराटों को दूर करने में। तो नाज़रीन, जब तक मर्ज़ की बुनियादी वजह को ढूंढ कर इसके मुताबिक इलाज न किया जाए, तब तक मर्ज़ का मुकम्मल ख़ात्मा मुमकिन नहीं होता। होम्योपैथिक तरीक़े इलाज में हर मरीज़ की अलामात और इसकी बीमारी की नौइयत के मुताबिक इसके लिए दवा तजवीज़ की जाती है। एक माहिर होम्योपैथिक मुआलिज आपकी बीमारी की अलामात के मुताबिक आपके लिए एक बेहतरीन दवा तजवीज़ कर सकता है, जो आपकी तकलीफ़ के ख़ात्मे में ज़्यादा बेहतर किरदार अदा करती है। मैं अपने क्लिनिक में आने वाले ऐसे मरीज़ों को हमेशा एंटमटार्ट दिया करता हूँ। 1 mg की सिर्फ 3 डोज हर 3 दिन बाद। हैरान कुन तौर पर अक्सर औक़ात यही 3 खुराकें काम कर जाती हैं और मरीज़ खराटों से छुटकारा पा जाते हैं। लेकिन अगर तकलीफ़ का मुकम्मल ख़ात्मा ना हो तो दवा को 2 हफ्ते बाद दोहराया जा सकता है। इसके अलावा बड़े टॉन्सिल्स के लिए ब्राइटाकार्ब, नाक की तकालीफ में लेमना माइनर और ट्यूक्रियम मेरम, और ज़हनी तौर पर मुतासर मरीज़ जो मजहबी जनूनी टाइप के होते हैं, इनके लिए सिट्रामोनियम बहुत अच्छा काम करती है। और लाउड स्नोरिंग के लिए खराटों की आवाज़ इतनी बुलंद हो कि दूसरे कमरे में सोए अफराद भी जाग जाएं, तो हायोसाइमस 30 दूसरे कमरे में सोने वाले लोगों को भी सुकून अता कर सकती है। मेरी वीडियो से मुताल्लिक, किसी बीमारी से मुताल्लिक या फिर होम्योपैथिक से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो तो इसे कमेंट्स बॉक्स में लाजमन कीजिए। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए और इसे शेयर कीजिए।
واٹس ایپ، فیس بک اور اپنے دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر اپنے فرینڈز، فیملی اور اپنے پیاروں کے ساتھ، تاکہ انہیں بھی بینیفٹ مل سکے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے دیے گئے سرخ رنگ کے بٹن کو کلک کر دیجئے اور اس کے بغل میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے، تاکہ آئندہ کی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت ملتا رہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔